एक बहुत ही जनरल मिसकंसेप्शन कि वेंटिलेटर से कभी कोई मरीज बाहर नहीं आता, आज हम उसे क्लैरिफाई करेंगे। वेंटिलेटर एक डिवाइस है जो टेम्परेरी रूप से हमारे लंग के फंक्शन को सपोर्ट करती है। जब कोई मरीज बहुत ही सिक होता है या उसका लंग बहुत ज्यादा अफेक्टेड होता है, इस टाइम हम टेम्परेरी रूप से लंग को सपोर्ट देने के लिए उसे वेंटिलेटर पर डालते हैं। जैसे ही मरीज उस बीमारी से रिकवर हो जाता है, उसे वेंटिलेटर से हटा दिया जाता है। यहाँ तक कि वो मरीज जिनकी लंबी या जनरल एनेस्थीसिया के अंदर सर्जरी होती है और वो सर्जरी के दौरान बेहोशी की हालत में होते हैं, उस समय भी वो वेंटिलेटर पर होते हैं और सर्जरी पूरी होने के बाद उन्हें वेंटिलेटर से हटा दिया जाता है। सिर्फ वो मरीज जो क्रिटिकली रूप से इलनेस